तो दोस्तों आप जो ये देख रहे हैं नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन, इसे टैप कीजिए और उसके साइड में जो बेल आइकॉन है उसे भी टैप कीजिए और रहिए हमारे चैनल से नोटिफाइड। हाय दोस्तों, मेरा नाम है सिद्धांत, चैनल सिद्धांत टेक से। तो दोस्तों आज मैं करने जा रहा हूँ अनबॉक्सिंग इस टैबलेट डाटाविंग यूबीस्लेट 7W का। तो आज हम देखेंगे इसके स्पेसिफिकेशन, इसके फीचर्स, ये वैल्यू फॉर मनी है या नहीं, इसका क्या क्या है, क्या कुछ है, सब आज हम देखेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये है हमारा यूबीस्लेट 7W टैबलेट। तो चलिए इसे हम खोलते हैं। देख सकते हैं इसके ऊपर कुछ इसके फीचर्स कुछ ही लिखे हैं, जैसे कि ये 1.2 GHz डुअल कोर प्रोसेसर का है, एंड्रॉयड किटकैट 4.4.2 का है, 512 MB रैम, 4 GB फ्लैश है। मेन स्पेसिफिकेशन इधर कुछ लिखे गए हैं, जैसे कि 1.2 GHz डुअल कोर प्रोसेसर है, 800x480 रिजोल्यूशन है, HDMI पोर्ट के साथ आता है, एंड्रॉयड किटकैट 4.4.2 है, वाईफाई एंड ब्लूटूथ सपोर्टेड है, 182x121x9.8 mm का मतलब इसका स्लिम इतना है, और 512 MB का रैम है, 4 GB का फ्लैश है, जैसे कि मैंने आपको पहले से ही बताया था। इसका 2 कैमरे आते हैं, फ्रंट और रियर। फ्रंट है 0.3 MP का VGA कैमरा और पीछे का रियर कैमरा है 2 MP का। इसका वेट है 260 ग्राम। तो दोस्तों इधर इसका बारकोड दिया गया है, इधर कुछ उसके बॉक्स कंटेन मतलब क्या क्या बॉक्स कंटेन करता है ये सब कुछ दिया गया है। तो इसे साइड में रखते हैं और हम अभी हमारे टैबलेट को ओपन करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आता है। टैबलेट को ऑन करके साइड में रख देते हैं, इसे साइड में रख देते हैं। और अभी इसके यह है OTG केबल। इसके एसेसरीज कुछ खास नहीं है, जैसे कि ये नॉर्मल चार्जर है, चार्जर इसके साथ यूबीस्लेट 7W का क्विक गाइड स्टार्टअप है, ये कुछ डाटाविन टैबलेट का यूज़र इंस्ट्रक्शंस है, और ये कुछ है ये जो सिलिका जेल। तो इसे हम अंदर रखते हैं, इसे बाद में देखेंगे। और अभी हम देखते हैं हमारे फ़ोन को, ये स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये रहा हमारा टैबलेट। ये कुछ इस तरह से आता है, किटकैट का है। तो दोस्तों अभी चलिए हम इसके मेनू में चलते हैं, देखते हैं क्या क्या ऐप है, कैसे कैसे होते हैं। तो दोस्तों ये रहा हमारा ऐप। इसके इनबिल्ट ऐप कुछ आते हैं, 360 सिक्योरिटी, 3D राइम्स, एडिशन इन, ये सब छोटे बच्चे के लिए सब है। तो दोस्तों इसे छोड़िए, अभी देखते हैं इधर नीचे कुछ सॉफ्ट कीज़ है इसके, जैसे कि बैक, मिनिमाइज एंड रिसेंट ऐप्स। तो देख सकते हैं ये स्क्रीनशॉट है। चलिए एक स्क्रीनशॉट उठा के दिखाता हूँ। ये स्क्रीनशॉट के लिए इसके कैमरे तो छोड़ ही दीजिए। तो अभी चलिए हम देखते हैं, इसके सेटिंग्स को जाते हैं, बैक जाके इसके सेटिंग्स को चलते हैं, देखते हैं इसके सेटिंग्स में क्या क्या है। जैसे कि हमने हमारे पिछले वीडियो में देखा था, कुछ ज़्यादा नहीं, लेकिन अबाउट जब हम किए थे तो उसका एंड्रॉयड वर्सन आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ लिखा है 4.4.2, लेकिन यहाँ आ रहा है एंड्रॉयड वर्सन 4.4.4। ये डाटाविन के सारे टैबलेट्स या फ़ोन्स में कुछ ऐसे ही गड़बड़ होते हैं, जैसे कि मैंने पिछले बार दिखाया था मेरे वीडियो में, लिखा था 4.4.2 लेकिन लोगो आ रहा था मार्शमैलो का। तो चलिए अभी हम इसका भी देख लेते हैं। अच्छा है, इसका किटकैट यहाँ आ रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ ना कुछ तो गड़बड़ होता ही रहता है। तो जैसे कि आप ये देख सकते हो। तो चलिए बैक चलते हैं। ये फ़ोन इस तरह से आता है, 7 इंच का डिस्प्ले है, आप देख सकते हैं। यहाँ है इसका फ्रंट कैमरा और पीछे कुछ है इसका कैमरा, और ये जो नॉर्मल ग्लॉसी फिनिश दिया गया है। तो अगर हम इसकी बात करें, आप देख सकते हैं यहाँ आता है माइक, जैसे कि देख सकते हैं ये वाला, और यहाँ आता है HDMI पोर्ट, देख सकते हैं आप यहाँ HDMI पोर्ट है। यहाँ USB आता है, जैसे कि आपको OTG केबल इसके साथ दिया गया है। इधर DC 5V का आता है,
ये पावर बटन है, पावर ऑन ऑफ के लिए बटन है, आप जैसे कि देख सकते हैं। और यहाँ कुछ है, ये रहा हमारा ईयरफोन जैक, ये रहा हमारा वॉल्यूम रॉकर्स अप एंड डाउन, ये रहा हमारा TF कार्ड का स्लॉट। तो दोस्तों इसमें सिम डालने का नहीं है, ये सिर्फ वाईफाई टैबलेट है। तो दोस्तों मैंने जितना देखा था ये उतना अच्छा नहीं है, लेकिन इसका प्राइस कंडीशन के हिसाब से ये बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों जैसे कि आप ये देख सकते हो, चलिए मैं इसका कैमरा भी एक बार आपको दिखाई देता हूँ, ये किस तरह से इसका कैमरा आता है। तो दोस्तों देख सकते हो जैसे कि इसका कैमरा कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। तो मैं इसके कैमरे की बात तो नहीं करूँगा, क्योंकि ये बहुत ही डाटाविन के सारे फ़ोन्स में ऐसे ही घटिया कैमरे देते हैं। तो दोस्तों मेरे हिसाब से ये टैबलेट तो ठीक है, इसके प्राइस टैग के हिसाब से इसका प्राइस है ओनली एंड ओनली 2500। तो दोस्तों इसका स्टाइल भी वैसे ही अच्छा ही है। तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो ज़रूर से मेरे इस वीडियो को लाइक करें और नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे टैप कीजिए और मेरे चैनल से सब्सक्राइब रहिए, और जो नोटिफिकेशन बेल है उसे भी टैप कीजिए और मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएंगे। तो दोस्तों प्लीज़ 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 मेरे इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। शुक्रिया दोस्तों।